अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। आज हम आपको इस वीडियो में खांसी का इलाज बताने वाले हैं। नमकीन पानी से गरारे करना आम तौर पर गले की सोजिश का इलाज है, लेकिन खांसी के लिए भी मुअस्सिर है। ये बलगम को पतला कर सकती है और इन चीज़ों को ख़त्म करने में मदद कर सकती है जो आपके गले में जलन करती हैं। गर्म पानी में नमक मिक्स करें, इसके गरारे करें और फिर इसको बाहर थूक दें। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़ प्यारे दोस्तों।